गाड़ी बनाने की रेसिपी भी शेयर कर सकती है। कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। और कल मैंने बोला नहीं आप लोगों को, मतलब क्या है, वेलकम करना होता है, कल किया नहीं ना, तो बहुत मिस कर रही थी। कुछ मिस हो रहा है, ब्लॉग में मिस हो रहा है मुझसे, तभी मैं बाद में कह रही थी मुझे माफ़ करना। तो अभी हो गया है टाइम शाम का 7 और बैकग्राउंड भी सेट हो गया है, मेरा बैकग्राउंड का सेटअप लग गया है। कुछ मिस हो रहा है क्योंकि तुमने भले चंगे छोड़ दिया है। तो कैसे हैं आप सब? ऐसे कैसे छोड़ देंगे? आप लोग कैसे हैं? भले होंगे, चंगे होंगे, एकदम चकाचक होंगे। और बड़ी मुश्किल में लाइट आई है। सोचो कब से वेट कर रही हूँ मैं लाइट का, 5 बजे से वेट कर रही हूँ कि मैं ब्लॉग स्टार्ट कर दूँ। लेकिन वही है कि बिना लाइट के कैमरा कहाँ रखे ऑन करके। तो मैं जा रही हूँ बनाने, क्या जा रही है? पागल बनाने, बेवकूफ बनाने। तुम्हें तो जैसे बना ही रखा है। हाँ यार, तभी तो मुझे पता है कि तू बना सकती है। तो मैं जा रही हूँ बनाने कहाँ से करेला। कहाँ से करेला? बेटा तुमने बचपन में भी कभी ऐसे पढ़ लिया होता ना, आज कुछ आता होता तो। नहीं, मैं बनाने जा रही हूँ करेला। और मुझसे बहुत दिनों से आप लोग पूछ भी रहे हैं कि दी करेले की रेसिपी शेयर कीजिए। तो मैं आज आप लोगों को बताती हूँ स्पेशल तरीके से कैसे करेला बनाए, ताकि कड़वा भी ना लगे और बनाना भी आसान रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। करेले बनाने के लिए सबसे पहले हमारा किचन में आना ज़रूरी है। तो यहाँ मैं किचन में आ चुकी हूँ, करेले निकाल के धुल ले रही हूँ। वैसे तो ये धुले हुए करेले हैं, इनको धुलने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी बनाते टाइम एक बार कोई भी चीज़ों साफ़ कर लेनी चाहिए। तो यहाँ पे करेले साफ़ हो गए हैं और इनको मैं काट लेती हूँ, छील लेती हूँ। और आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है। ये आपका बचपन, बुढ़ापा, जवानी सब कुछ याद दिला देगा। तो आप धैर्य बना के बस देखते रहिए। और वीडियो करेला बाद में बनाएंगे, पहले देखो कि आज मौसम कैसा रहा है यहाँ पे वाइजैक में। पहले तो एकदम घटा छाई, देखो सामने जो टेरेस में पहाड़ दिखाती थी ना आप लोग को, एक भी पहाड़ नजर नहीं आ रहा। अयान तो डर गया। और घटा छाने के बाद हुई झमाझम बारिश। ये देखिए मेरे अंदर कमरे की खिड़की से मैं दिखा रही हूँ कितनी तेज़ बारिश हो रही है। आज मैं आप लोगों को 3 तरह के मौसम दिखाती हूँ कि क्या क्या होता है बारिश से पहले, बारिश से बाद में। शायद आप लोगों ने ना देखा हो, तीर मारूंगी मैं आप लोगों को दिखा के। और बारिश के बाद पहाड़ एकदम साफ नज़र आने लगे हैं। ये देखिए कितना क्लियर हो गया है मौसम। तो ये 3 तरह के मौसम हुए हैं आज वाइजैक में। ये दिन का वीडियो मैंने शूट किया था, तो रात में जैसी लाइट आ गई वैसे मैंने अपने कहाँ से करेले बनाए थे। ऐसे शाबाश। रमा, ठीक है, बड़ा मतलब सीना फूल जाता है। अच्छा इसी बताओ इसकी, जब खाना खा के आएगा ना, उसे खाना खाएगा नहीं, जब खाना खा लेगा तो ऐसे सीना फुला के आएगा, जैसे IIT का एग्जाम क्वालिफाई करके आ रहा है, ऐसे आएगा। आज इतना बड़ा नुकसान होते होते बचा ना। मैं किचन में जैसी आवाज़ आई एकदम धड़ाम से, एकदम मैं धक्के से रह गई। सांप सूंघ गया मुझे कि अब क्या यार, लॉकडाउन में कोई चांस नहीं है दोबारा इस चीज़ का। अब सच में बहुत ज़्यादा परेशान हो गई मैं। ऐसी गलती आप किचन में कभी मत करना। लेकिन मैंने वैसे ही कर ली क्योंकि लाइट आ नहीं रही थी। जब लाइट आई तो मुझे जल्दी जल्दी पड़ी कि लाइट आ गई है, लाइट आ गई है। तो इस चीज़ के चक्कर में फंस गई। और सौ वाली ही चुराई होगी, उससे ज्यादा नहीं चुरा सकती तुम। तो चलिए अब खाना बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैं करेलों को छील रही हूँ। धुलने के बाद मैंने इनका पानी निचोड़ लिया था, मतलब पोंछ लिया था कपड़े से। और उसके बाद इनका सिर्फ मोटा मोटा छिलका निकालना है, ज़्यादा नहीं छीलना है। ये ऊपर ऊपर का मैंने चाकू से निकाल दिया। उसके बाद इसके पेट में बीच में लगाना है कट करेले के। ये देखिए इनका पेट में बीच में कट लग गया है इस तरीके से। और चाकू की हेल्प से मैं इसके जितने भी बीज हैं सारे बीज निकाल के इसको खोखला कर दूंगी। इसका पूरा पेट खाली कर दूंगी, तब इनको अच्छे से खाना खिलाएंगे। ये देखिए इस तरीके से मैं सारे करेले जो है छील लूँगी और काट लूँगी। और ये इस तरीके से जब करेले बनाएंगे ना तो बनाने में बहुत आसान और फ्राई करने में दिक्कत नहीं होगी और खाने में बहुत हेल्दी और टेस्टी रहेंगे। तो इस तरीके से सारे
करेले तैयार हो गए हैं। अब इनमें मैं थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ और नमक डालने के बाद इनको मतलब इस नमक को मैं अच्छे से सारे करेलों में लगा दूँगी। तो ये नमक लगाने के बाद हमें नमक को धुलना नहीं है, क्योंकि इसमें थोड़ा थोड़ा करके नमक डालेंगे। अभी कुछ इसके मसाले में डालेंगे, थोड़ा सा नमक अभी डाल दिया है। तो ये सारे नमक को मैंने अच्छे से करेलों में लगा दिया है। अब मेरे पास करेलों को स्टीम करने के लिए जाली नहीं है, जो स्टीम करने की जाली होती है। तो मैंने क्या किया है, जो छन्नी है मेरे पास, उस छन्नी में मैंने करेलों को रखा है और इस तरीके से उसकी डंडी को, जो प्लास्टिक वाली है, उसको थोड़ा सा कढ़ाई से दूर कर दिया है ताकि ये जलने ना पाए। और बस नीचे पानी भर के रख दिया है मैंने इसको, मतलब स्टीम होने के लिए। और इसको 10 मिनट तक स्टीम होना है, लगभग 60 से 70% जब करेले स्टीम हो जाए उसके बाद इनको गैस को बंद कर देंगे। और यहाँ पे सूखे खड़े मसालों में मैंने डाला है धनिया, जीरा, सौंफ और बाद में थोड़ी सी मेथी डाली है। और जब ये अच्छे से चटक गए हैं तो इसको बंद कर दिया है। मैंने यहाँ पे 1 चम्मच जीरा, 1 चम्मच सौंफ, 2 चम्मच भर के, 2 चम्मच समझ लो, खड़ा धनिया लिया है। ये सब भूजा था। सारे काम तो अयान करने ही लगे थे, एक बर्तन धोना ही बचा था क्योंकि ये किचन में पहुंच नहीं पाते थे, तो वो काम भी करने लगे हैं कुर्सी में चढ़ के। देखिए धोना तो सीखे नहीं है पहले। बेइज्जती ना कराओ कैमरे में मेरी। चलो बाय करो, बाय बोल दो सबको, बाय बाय कर दो, हाय कर दो, आए बाय कर दे, बाय आए। आज अयान ने लंगड़ी गेम में खूब एंजॉय किया। इसके लिए तो ये नया ही था, हमने तो बचपन में बहुत खेला है। तो यहाँ पे मेरे मसाले ठंडे हो गए हैं जो मैंने भून के रखे थे, इनको प्लेट में निकाल लिया है। करेले भी अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। ये देखिए लगभग 60% करेले अभी पक चुके हैं। अब हमें कढ़ाई में ज़्यादा फ्राई नहीं करने पड़ेंगे। जब हम फ्राई करेंगे करेले तो टाइम की बचत होगी, गैस की बचत होगी। तो यहाँ पे इसके बाद बना लेते हैं स्टफिंग। इसके लिए मैंने कढ़ाई में डाला है थोड़ा सा तेल सरसों का और इसको अच्छे से गर्म करेंगे। और यहाँ पे लिए 2 से 3 छोटे छोटे से प्याज को चॉप कर लिया है और करेले के छिलके हैं, ग्रेट किया और लहसुन है, थोड़े से बीज भी हैं उसके। और जब तेल अच्छे से गर्म हो गया तब मैंने इसमें डाल दिया 1 चुटकी भर के हींग। उसके बाद में जो प्याज है हमारा इसको डाल देंगे और सबको भूनना है। इसमें जितनी चीज़ें हैं सबको भूनना है, इसलिए थोड़ी थोड़ी सबको भूनते चलेंगे साथ ही साथ में। ये देखिए, और स्टफिंग इस तरीके से बन जाएगी, इसका कच्चापन भी सारा निकल जाएगा। और जब प्याज थोड़ी सी भुनने आ गई है, नरम हो गई, तब मैंने इसमें डाल दी हैं करेले के छिलके। और क्योंकि छिलके करेले में काफ़ी निकलते हैं, हमने तो थोड़ा थोड़ा सा ही छीला है, लेकिन इनको बर्बाद नहीं करने हैं क्योंकि इनको ये बहुत अच्छे होते हैं स्वास्थ्य के लिए। और उसके बाद डाल दिए, जब थोड़ा सा ही भुन गया है, मसाले डाल दिए। मसाले में क्या क्या डाला है मैंने, 1 चम्मच लाल मिर्च, थोड़ी सा हल्दी पाउडर, उसके बाद थोड़ा सा गरम मसाला, इनको भी अच्छे से भून दिया है। उसके बाद डाला है थोड़ा सा नमक। नमक यहाँ पे कम ही डालना है क्योंकि हमने करेलों में भी नमक लगाया था, वहाँ पे उनकी मालिश की थी नमक से। उसके बाद डाला है सबसे ज़रूरी चीज़ जो है आमचूर पाउडर। ये डालना तो बहुत ज़रूरी है ताकि करेले में अच्छा सा एक खट्टापन आ जाए। और उसके बाद जो हमारे भुने हुए मसाले थे मैंने पीस लिए थे, इनको भी डाल दिया है। और थोड़ी देर के लिए मैंने ढक दिया है सारे मसाले भूनने के बाद, ताकि अगर करेले के छिलके में थोड़ा सा भी टाइटपन हो तो वो सब भुन गया है। उसके बाद रख दिया उसको ठंडा होने के लिए। जब तक वो ठंडे हो रहे हैं, गरम गरम तो भरेंगे नहीं, तब तक मैं फटाफट से रख देती हूँ अरहर की दाल, क्योंकि करेले जब बनाओ तो अरहर की दाल और करेले का कॉम्बिनेशन तो सोने पे सुहागा होता है। और मैं इतने खाने खाती हूँ बट मुझे दाल, करेला, चावल, रोटी इतना पसंद है, इतना पसंद है। हाँ, थोड़ा बनाने में टटकम्बर लगता है, इसमें टाइम लग जाता है करेले वगैरह बनाने में, लेकिन खाने में उतना ही मज़ा आता है। तो वहाँ दाल रख दी है। उसके बाद ये मसाला ठंडा हो गया तो इसमें डाला है मैंने 1 नींबू का रस, ताकि और अच्छे से खट्टा हो जाए और इसकी बाइंडिंग अच्छे से बन जाती है नींबू का रस डालने से। और करेले हमने देखिए इस तरीके से थोड़ा सा भाप में पकाए हैं तो इनका मतलब बहुत अच्छे नरम से हो जाते हैं। इनको कैसा भी खिलाओ पिलाओ फिर ये उधर उधर नहीं होते हैं, अच्छे से भर सकते हैं इनको। ये देखिए, और मसाला थोड़ा सा बच गया है तो बर्बादी नहीं करनी है, इनको और अच्छे से भरना है, इनके पेट को फुल कर देना है। लेकिन ज़्यादा नहीं खिलाएंगे वरना ज़्यादा खिलाने से क्या होता है वही हो जाएगा। तो फिर भी थोड़ा सा बचा है, मैंने ऊपर तक अच्छे से भर दिया है। तो वो मसाला हम वैसे भी रोटी में खा सकते हैं क्योंकि अच्छे से पका हुआ मसाला है। और उसके बाद मैंने इनको थोड़ा थोड़ा सा धागे से लपेट दिया है ताकि जब हम इनको फ्राई करें तो मसाला इधर उधर ना घूमे, इनके पेट में से ना निकले, इसलिए मैंने इनको थोड़ा थोड़ा सा बांध दिया है। ये देखिए सारे करेले हमारे भर गए हैं और अच्छे से बांध दिए हैं। अब इसमें डाला है मैंने थोड़ा सा तेल कढ़ाई में फिर से और इसको अच्छे से गर्म किया है। अब एक एक करके सारे करेले डाल देंगे। ये देखिए, और है ना बनाना आसान, ज़्यादा टफ नहीं है। फिर करेले में तो टाइम लगता है, करेला तो करेला ही है। और इनको अच्छे से कढ़ाई से ऐसे हिला देना
देना है कढ़ाई को, ताकि तेल सारे करेलों में हो जाए। उसके बाद इसको करछली या फिर चिमटे की हेल्प से पूरा इनको, जैसे पीठ की तरफ से सिक गए हैं तो इनको पेट की तरफ से कर दो, मतलब चारों तरफ से घुमा घुमा के पका दो। और थोड़ी देर के लिए मैंने इसका ढक्कन बंद करके रख दिया ताकि और अच्छे से पक जाएं। ऐसे करेले हमें ज़्यादा देर नहीं पकाने पड़ते हैं। वहाँ करेले हो रहे हैं, हमारी दाल हो चुकी है। यहाँ मैं चावल साफ़ कर लेती हूँ। वैसे तो चावल मैं एक साथ साफ़ करके रख देती हूँ, लेकिन यहाँ पे मैंने बताया मौसम थोड़ा सा बहुत ज़्यादा उमस भरा रहता है तो चीज़ें जल्दी ख़राब होने लगती हैं, तो इसलिए बनाते टाइम एक बार देखना ज़रूर है। वैसे कुछ था नहीं उसमें, लेकिन हाँ थोड़ी सी लापरवाही में कुछ हो सकता है। तो यहाँ पे मेरी करेले हो गए हैं, दाल भी फ्राई हो गई है, चावल रख दूँगी फटाफट से, रोटी बना लूँगी। और आज मैं जब करेले फ्राई कर रही थी, पता है तो क्या हुआ, लाइट आ नहीं रही थी, मोबाइल में बैटरी थी नहीं, मोबाइल में बैटरी नहीं थी तो मैं रेसिपी नहीं शेयर कर पाती, क्योंकि बार बार से बैटरी लो हो जा रही थी, रेड सिग्नल दे रही थी। तो मैंने क्या किया कि वहीं पे चार्ज में लगा दिया अपने, तभी मैंने गैस नीचे रख ली थी क्योंकि ऊपर चार्ज में लगाते नहीं बनता, और वहीं पे ट्राईपॉड में मोबाइल लगा हुआ था, साथ साथ में रेसिपी शेयर हो रही थी। एकदम से मैं पीछे मुड़ी तो पता नहीं मेरी साड़ी के पल्लू का धक्का लगा, पता नहीं मेरे पैर का धक्का लगा, जानबूझ के नहीं मारा मैंने, पता नहीं कैसे धोखे से लग गया। एकदम से ट्राईपॉड गिरा, धड़ाम से मोबाइल गिरा कढ़ाई के पास, ऊपर उछल के दूसरी तरफ गिरा जाके जहाँ मैं बैठती हूँ इधर। और मेरी एकदम ऐसे धक्क से हो गई कि लॉकडाउन में मोबाइल भी नहीं दोबारा से मिलना, और ये मेरे को कच्चा चबा जाएंगे, खा जाएंगे, पता चलेगा इसने मोबाइल ख़राब कर दिया। और फिर कोई वीडियो ब्लॉग भी नहीं बना पाती ऐसे, क्योंकि मोबाइल ही नहीं रहता तो क्या करती। तो यहाँ पे मेरी रोटी बन गई है, चावल बन गई है, दाल बन गई है, सब कुछ बन गया है। देखिए कितना यम्मी, मतलब बहुत सारे लोगों को ये खाना बहुत पसंद होता है। ये भी अपनी व्यवस्था करने में लगे हुए हैं। करेले मुझे बहुत टेस्ट आया, अकेले मरेले से तुम्हारे जैसे। तो नाराज हो गई यार नाना, वो भी अकेले मरेले क्या होते करेले हैं। बनाती तू, मतलब समझ रही है, एक तरफ आगरा का ताजमहल और दूसरी तरफ करेले, मतलब दोनों चीज लाजवाब है भाई। दोनों चीज लाजवाब है। अच्छा तू करेला छोड़, यार एक चीज करते हैं, मेरी शेविंग बहुत बढ़ रही है ना, तो दाढ़ी बना रहे मेरी। मेरे पास यही काम बचा, मैं दाढ़ी मुंह भाई बनाऊं। तेरे बेनिफिट की बात कर रहा हूँ, मालूम है क्या, सुनना, तू दाढ़ी बनाने की रेसिपी भी शेयर कर सकती है। लिख दियो उसमें टाइटल में, दाढ़ी बनाने की रेसिपी। किसके काम आएगी दाढ़ी बनाने की रेसिपी, किसके काम आएगी? दुनिया में तू ही एक अकेली बीवी है क्या, या मैं ही एक ऐसा आदमी उसकी दाढ़ी बड़ी है, सबको या जिसको दाढ़ी आती है? सब अपने हाथ से बना रहे होंगे। अच्छा आज लाइट नहीं आ रही थी तो कपड़े अब जाके शाम को पड़े हैं जब लाइट आ गई है। और हाँ रमज़ान चल रहे हैं तो आपको रमज़ान मुबारक हो। और हाँ आप लोग किचन में ये गलती बिल्कुल मत करना जो गलती मैंने की है। तो चलिए फटाफट से आती हूँ, मैं कपड़े डाल दूँ। हमको बिगाड़ने वाली तू ही है। तो टाइम हो गया है, कितना हो गया है टाइम हो गया है 9:45 हो गया है टाइम। अब मैं जा रही हूँ गुड नाइट बोलने आप लोगों को, इस ब्लॉग को एंड करने जा रही हूँ। तो चलिए बाय बाय, गुड नाइट। इस वीडियो को यहीं एंड करती हूँ, मिलती हूँ अपने नेक्स्ट एक अच्छे से वीडियो के साथ में, ब्लॉग के साथ में। और आज का ब्लॉग पसंद आया है, जिसको जिसको दाल करेला चावल रोटी रेसिपी का कॉम्बिनेशन है अच्छा लगता है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। और न चलिए सबको बोलते हैं गुड नाइट, बाय बाय। गुड नाइट बोल सब लोग की तरफ से बाय बाय, गुड नाइट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट ब्लॉग में। और अपना ढेर सारा प्यार, ढेर सारे लाइक दीजिएगा। नहीं तेरी नकल नहीं कर रही, मेरी वैसी ऐसी है यार।